अस्सलाम, वेलकम टू सना व्लॉग। तो आज के व्लॉग में हम बनाएंगे बहुत ही मजेदार चाइनीज कटलेट्स। तो यहाँ पे मैंने लहसुन लिया है बारीक चॉप करके, इसी के साथ प्याज शामिल करेंगे कढ़ाई के अंदर और इसी के अंदर हमने चिकन शामिल कर देना है। चिकन को अच्छी तरह से कलर चेंज होने तक भून लेंगे अच्छी तरह से, और इसके अंदर वेजिटेबल्स भी जाएंगे जो बच्चों के लिए बहुत हेल्दी और मजेदार होती है। काली मिर्च और नमक का इस्तेमाल करेंगे और अच्छी तरह से इसे भून लेंगे, क्योंकि बच्चे वैसे तो वेजिटेबल्स खाते नहीं, तो हम उसे इस तरह से डिल्यूट करके दे सकते हैं। जैसे चिकन पकना स्टार्ट हो जाए तो इसकी यखनी आपने निकाल लेनी है जो बाद में इस्तेमाल होगी, और इस तरह से आपने चिकन को अच्छी तरह से मैश करके इसका पानी ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल्स चॉप की, जिसमें गाजरें, बंद गोभी है, और इससे पहले अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। साथ हम इसमें कॉर्न शामिल कर देंगे इस तरह से, और इसी के साथ कुछ चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, और इसी के साथ मैंने 1 चम्मच के करीब सोया सॉस डाली है, चिली सॉस डाली है, और इसी के साथ फिर मैंने बाद में शिमला मिर्च डाली, क्योंकि शिमला मिर्च को गलने के लिए बहुत ज्यादा टाइम नहीं चाहिए होता। तो आप इस तरह से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। साइड में 1 कप के करीब आपने मैदे को यहाँ अच्छी तरह भून लेंगे, और वो यखनी जो हमने निकाली थी वो यहाँ पे हम शामिल करके इसे अच्छी तरह से पकाएंगे, और बाकी का मटेरियल यखनी के अंदर पकाएंगे, और यखनी को इसी के अंदर अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेंगे। एब्जॉर्ब होने के बाद तो पेस्ट को उतार लेंगे नीचे और इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। जैसे ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, हाथों के ऊपर ऑयल लगाएंगे और इसके अंदर ब्रेड क्रम्ब शामिल कर लेंगे, ताकि थोड़ा और क्रंची हो जाए। और हाथों पे ऑयल लगा के इसके प्यारे प्यारे से अपनी मर्जी की शेप के कटलेट्स बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसे नगेट्स की शेप दी, आप अपनी मर्जी के मुताबिक इसे कटलेट्स की शेप दे सकते हैं, टिक्कियां बना सकते हैं, वट एवर यू वांट। तो यहाँ मैंने सारे नगेट्स बना लिए हैं। पहले ऑयल गर्म करने के लिए रख देंगे, इसके अंडे के अंदर डिप करेंगे। डिप करके आपने इसे अच्छी तरह चारों तरफ से अंडा लगा लेना, मतलब कि अच्छी तरह से, फिर इसे डायरेक्ट आपने घी के अंदर डालना है। बहुत ही मजेदार, डिलीशियस, हेल्दी, न्यूट्रिशन से भरपूर हमारे कटलेट्स तैयार हैं। बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों के मनपसंद तो होते हैं। इस तरह से आप बच्चों को वेजिटेबल्स भी दे सकते हैं। आपने इसके अलावा भी वेजिटेबल्स इसमें शामिल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे चैनल के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।